पैनल कंडेंसर फैन मोटर लगा दी है, देखिए बराबर चल रही है। सेक्शन डिस्चार्ज प्रेशर नहीं है। इसका एवरेज चेक करें 0.9। दोस्तों इसी तरह की वीडियो के लिए चैनल सब्सक्राइब करें हमारा। ये पैकेजेस में कंप्लेंट है, चलता नहीं है। तो गैस प्रेशर चेक किया, गैस प्रेशर थोड़ा लो है। आपको मार के देखता हूँ, फिर लीक टेस्टिंग करेंगे इसमें क्या प्रॉब्लम है। ठीक है, वो कंडेंसर फैन मोटर की तो पैनल वीडियो होगा ये, इसकी वीडियो अलग से बनाऊंगा क्या दिक्कत है इसमें। देखें अभी टोटल बंद पड़ा है, चालू करके बताते हैं क्या दिक्कत है इसके अंदर में। ठीक है, ये मैं कंडेंसर से इसका गैस डाल रहा हूँ ऑफ में ना, रनिंग में नहीं डालने का, इसमें से रिवर्स आ जाएगा। रनिंग में सेक्शन से डाल लेंगे और सक करके खींच लेगा अंदर से। कभी भी लो प्रेशर में ट्रिप है तो आप उसको ऑफ करके ही डालें। क्यों अभी एग्जाम्पल आप गैस डाल रहा है इसके अंदर में, तो गैस का प्रेशर बराबर हो जाएगा तो ऑटोमेटिक चालू हो जाएगा। गैस इधर सिलेंडर से जा रही है, हो सकता है उधर से वापस आ जाए, 100% वापस आएगी, फिर ये डिस्चार्ज सिलेंडर फटने का चांसेस रहेगा, गर्म ज़्यादा हो जाएगा। तो उसको सेक्शन में लगा के रखें। ठीक है, इसका तो प्रेशर बराबर है, फिर भी ये चलता नहीं है। इसमें देखते हैं क्या दिक्कत है। अभी जो फैन चल रहा है उसका सेक्शन डिस्चार्ज भी बराबर है, तो फैन लाइन है।